फेनामेना है जिसमें पृथ्वी के अंदर से गर्म लावा गैस और राख निकलती है। ये एक प्रकार का जियोलॉजिकल प्रोसेस है जो पृथ्वी के सतह को आकार देती है। टाइप ऑफ वोल्केनो। एक्टिव वोल्केनो मीन्स सक्रिय ज्वालामुखी। डोरमेंट वोल्केनो मीन्स निष्क्रिय ज्वालामुखी। एक्सटिंक्ट वोल्केनो मीन्स मृत ज्वालामुखी। वोल्केनो जो सक्रिय होता है और विस्फोट कर सकता है। वोल्केनो जो कभी सक्रिय था लेकिन अब वो निष्क्रिय हो गया है, जो वर्तमान में कभी सक्रिय नहीं होता। डोरमेंट वोल्केनो जो वर्तमान में निष्क्रिय हो लेकिन भविष्य में फिर से सक्रिय हो सकता है। विस्फोट के दौरान क्या क्या होता है? हवा का प्रभाव गर्म लावा पृथ्वी की सतह पर बहने लगता है। राख का उत्सर्जन ज्वालामुखी से गैस और राख वायुमंडल में छोड़ी जाती है। विस्फोट